तो हेलो गाइस, देखो आज हम लोग इधर धान काटने आए हैं। इस खेत को हम लोग काट चुके हैं, ये देखो पैरा को। तो अब हम लोग दूसरे खेत में जाने वाले हैं काटने। ये देखो मेरे आते आते पूरा आधा खर ही कट गया है। ये देखो गाइस कितना दूर जा रहा है पैरा। अभी उसको भी काटना है हम लोगों को। ये जा रहा है भैंसा गाड़ी। तो ये देखो गाइस, ये लोग धान को जो कि ये पन्नी में रख रहे हैं।